गुड मॉर्निंग दोस्तों। बारिशों के बाद पौधे क्या खिल के नज़र आते हैं। इनकी खूबसूरती देखने वाली होती है। पूरा साल इतनी रौनक पौधों में नहीं दिखाई देती जितनी कि बारिशों में दिखाई देती है। इतने सुंदर पौधे लग रहे हैं इस समय। ये पोर्चुला का ये फूल गुलाब को टक्कर दे रहे हैं इस समय। ये पेंटास के फूल, अपराजिता, ये भी कितना घना हो गया है। अब इसमें फूल आएंगे। ये फूल भी कितने सुंदर लग रहे हैं। मुझे एक्चुअली इसका नाम याद नहीं है। कमेंट सेक्शन में बताना इसका क्या नाम है इस फूल का। ये स्नेक प्लांट, यहाँ ये सब मिक्स लगे हुए हैं। कॉस्मोस है, ये कॉस्मोस सर्दियों वाले हैं। अब इसमें कुछ टाइम बाद फूल आएंगे। ये मिनी सनफ्लावर है, अपराजिता लगी हुई है इसमें। ये हमारा शो स्टॉपर, ये हमारा गुड़हल का प्लांट। ये ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट है। इसी साल अपने गार्डन में मैंने इसे ऐड करा है। ये अजवाइन का प्लांट है। चंपा, सदाबहार तो बहुत सारे हो रखे हैं। ये एक्सोरा की मिनी वैरायटी, ये 2-3 प्लांट मैंने ऐड करे हैं अपने गार्डन में। अब देखते हैं इसमें कौन कौन से कलर के फूल आते हैं। ये गुल मेहंदी का प्लांट, ये अपने आप उगाया है इसमें। गुल मेहंदी के प्लांट अपने आप ही उगाते हैं क्योंकि पिछले साल मैंने डाले थे। अब इनका मौसम आ गया है तो अब ये अपने आप ही उगने पे लगे हैं। ये गंधराज, ये फिर पोर्चुला का, कितना प्यारा कलर है इसका, बेबी पिंक एंड व्हाइट में।